जी हाँ दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर एक नए फैक्ट वीडियो में। क्या होगा किसी गांव के लोग मार्केट भी हवाई जहाज से जाए? जी हाँ, इस गांव के लोग मार्केट भी हवाई जहाज से जाते हैं। दोस्तों, अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित कैमरोन एयर पार्क एक ऐसा गांव है जहां पर रहने वाले हर गांव के लोग के पास अपना प्लेन है। इस गांव के लोग मार्केट, ऑफिस या रेस्टोरेंट भी हवाई जहाज से जाते हैं। तो है ना कमाल की बात। ऐसे ही मजेदार फैक्ट वीडियो और नॉलेजेबल वीडियो कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।